الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ہم سورہ بقرہ کی آیت نمبر 92 یہ پڑھتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِلْمَ عِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ فرمایا اور بے شک تمہارے پاس موسیٰ روشن نشانیاں لے کر تشریف لائے پھر تم نے اس کے بعد بچھڑے کو معبود بنا لیا اور تم ظالم تھے۔ اس آیت مبارکہ میں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے معجزات نشانیاں لے کر آنے، پھر ان کے ایمان لانے کی کیفیت اور ان کی موجودہ حالت کی طرف گویا کہ ایک اشارہ اور تربیت کا پہلو موجود ہے۔ اس آیت میں یہ فرمایا گیا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل کے پاس معجزات لے کر آئے، نشانیاں لے کر آئے، اور پھر جب موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر تشریف لے کر گئے تھے تو پیچھے سے انہوں نے بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا تھا۔ تو اب یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایسے گویا کہ بدبخت لوگ ہیں کہ جب ان کے پاس اللہ کے نبی موجود تھے کہ جن پر ایمان لانے کی یہ بات کرتے ہیں، اور وہ تو معجزات کے ساتھ آئے تھے، روشن نشانیوں کے ساتھ آئے تھے، ان چیزوں کے ہوتے ہوئے بھی انہوں نے چند دن کے بعد ایک بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا ہے۔ اگر آج یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انکار کرتے ہیں تو اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ سری معجزات کے باوجود انہوں نے گہرے خدا کو خدا بنا لیا، تو اس احکم الحاکمین کے بھیجے ہوئے نبی کا اگر یہ انکار کرتے ہیں تو ایسی قوم، تو اس میں کون سی بڑی بات ہے؟ اب اسی آیت مبارک، اس کا ہم نے تفصیلی طور پر چند آیات پہلے ہم نے پڑھ لیا تھا، تو اس آیت میں ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ گائے کی پوجا کرنا یہ پرانا کام ہے، تو اس لیے مسلمانوں کو گائے ذبح کرنے کا حکم ہے، اس کی تعظیم کرنے کی اجازت نہیں، تعظیم کرنا کفار کا طریقہ ہے۔ اس کے بعد اگلی آیت میں فرمایا وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قالوا سمعنا وعصينا واشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به ايمانكم ان كنتم مؤمنين۔ فرمایا اور یاد کرو جب ہم نے تم سے وعدہ لیا اور کوہ طور کو تمہارے سروں پر بلند کر دیا، فرمایا مضبوطی سے تھام لو اس کو جو ہم نے تمہیں عطا کی ہے، اور سنو، انہوں نے کہا ہم نے سنا اور نہ مانا، اور ان کی کفر کی وجہ سے تو ان کے دل میں بچھڑا رچا ہوا تھا۔ اے محبوب تم فرما دو اگر تم ایمان والے ہو تو تمہارا ایمان تمہیں کتنا برا حکم دیتا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں ایک واقعے کا ذکر ہے، ہوا یوں کہ یہودیوں نے چونکہ تورات پر عمل کرنے کا عہد کیا تھا پہلے جب کتاب اللہ کی بارگاہ سے یہ لے کر آئے تھے موسیٰ علیہ السلام، لیکن انہوں نے اپنی عادت کے مطابق قرآن اپنی تورات کے احکامات کو ماننے سے انکار کر دیا، اس پر عمل کرنا چھوڑ دیا۔ اس پر ہوا یہ کہ پہاڑ کو ان کے اوپر معلق کر دیا گیا اور کہا گیا
कि अब इस तौरात को मजबूती से थाम लो और अल्लाह के अहकाम ध्यान से सुनो। बनी इसराइल ने डर के मारे दोबारा इताअत का इकरार तो कर लिया लेकिन इनके दिल पहले जैसे रहे, क्योंकि शरीयत का हुक्म जाहिर पर लगता है बातन पर नहीं लगता। जाहरी तौर पर इन्होंने चूंकि दोबारा अहद कर लिया था और तौरात की बातें मानने का इकरार कर लिया था, अब इनकी बात को जाहिर तौर पर मान लिया गया, कोहे तूर को इनसे हटा दिया गया, लेकिन इनके दिल में नाफरमानी थी। और यहां पर यह फरमाया गया कि इनके कुफर की वजह से इनके दिलों में तो बछड़ा रचा हुआ था, यानी इनके दिलों में तो उस बछड़े की मोहब्बत घुसी हुई थी, तो इनके दिल अल्लाह की इताअत पर कैसे राजी होते। तो इस पर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया गया, ए हबीब, आप इन्हें कहें कि यहूदियों, तुम अपने असलाफ की इस हरकत को जानते हो लेकिन तुम ना तो इनसे नफरत का इजहार करते हो और ना उनसे बरात करते हो, तो तुम फिर खुद ही बताओ कि तौरात पर ईमान लाने के क्या ये तकाजे हैं कि उनके इस बुरी हरकत के बावजूद उनको अच्छा जाना जाए। अगर तौरात की यही तकाजे हैं तो तुम्हारा ईमान कितनी बुरी बात को हुक्म देता है। तुम्हारा ईमान, हकीकी ईमान ही, तुम्हारा ईमान कितनी बुरी ईमान बात का हुक्म देता है। अब इस आयत मुबारका में हमारे लिए, पूरी दुनिया के लिए एक वाज़ह कानून है कि अल्लाह ताला की किताब पर ईमान लाने का मतलब ये नहीं है कि हम कहें कि हमें इस किताब होने में कोई शक नहीं है, ये अल्लाह का कलाम है, दुरुस्त कलाम है, सच्चा कलाम है, इन बातों से तो बात मुकम्मल नहीं होगी। असल तब है कि जब इस किताब में जो बातें कही गई हैं उसको मानने के बाद अमल किया जाए। यहूदी ये तो मानते थे कि तौरात अल्लाह की किताब है, असल जुर्म तो ये था कि तौरात पर अमल नहीं करते थे। अब कुरान पर भी यही है, कुरान हम मानते तो है अल्लाह की किताब है लेकिन क्या हम कुरान पर अमल भी करते हैं? असल मतलूब कुरान से, अल्लाह के अहकाम से ये नहीं है कि बंदा कहे सच्चा है ठीक है, असल ये है कि उस पर अमल किया जाए। जैसे हम अल्लाह के बंदे हैं तो बंदे का काम सिर्फ ये है कि कहे तू ठीक है लेकिन बात ना मानी जाए। अब मुसलमानों को यहां पर गौर कर लेना चाहिए कि हम कुरान पाक पर ज़ाहरी ईमान लाने का दावा तो कर रहे हैं, क्या हमारे अमल इस दावे की और इस बात की तस्दीक करते हैं कि हम जो जुबान से कह रहे दिल से भी वही है? आज हमारे दिल में गैर खुदा के अहकाम रचे हुए हैं, अल्लाह के निजाम के मुकाबले में गैर खुदा का निजाम रचा हुआ है। आज जाहिरी तौर पर भी हम देखें कि कुरान हमें तो नमाज पढ़ने का कहता है, कितने लोग नमाज पढ़ते हैं? कुरान हमें ज़कात देने का कहता है, कितने लोग ज़कात देते हैं? रोजे का कहता है, कितने लोग रोजे रखते हैं? और कुरान हमें मुसलमानों के माल हराम तरीके से खाने से मना करता है, तो आज कौन सा हराम तरीका है कि जिसके जरिए मुसलमानों का माल दबाया नहीं जाता? कुरान हमें मुसलमान मर्द और औरत का आपस में पर्दे का हुक्म देता है, लेकिन आज जो बेपर्दगी है ये सबके सामने है, और हालत तो ये हो चुकी है कि पर्दा करने को दकिया नुसी ख्याल किया जा रहा। हालांकि देखिए, ये एक कहते ना आप, स्टेप पहला था कि जाहिर मान लेना फिर अमल कर लेना, तो अब अमल तो नहीं हो रहा लेकिन जो अमल कर रहा है उसको बुरा भला कहा जा रहा है, यानी ये गलती पर गलती है, बुराई पर बुराई है। तो क्या अगर यहूदी अपनी हरकत
करके के जुबान से मान लेने अमली तौर पर इनकार कर देने से तबाह बर्बाद हुए कि हम बच सकते हैं नहीं हो रही तबाही। यही वजह है कि अमल नहीं है असल मतलूब अल्लाह ताला का वो अमल है। कुरान पाक में जगह जगह अल्लाह जब भी कलाम करता है कि जो कामयाब है अल्लज़ीन आमनु व अमिलुस सालिहात सिर्फ ईमान का जिक्र नहीं है कि जो ईमान लेकर आए वो कामयाब नहीं। ईमान लाने के बाद दोनों चीजें मतलूब है ईमान भी मतलूब है अमल भी मतलूब है। और इस आयत से हमें यह भी पता चला कि जब तक दिल के अंदर बुराई की लज्जत बाकी रहती है ईमान की हलावत दाखिल नहीं होती। यही फरमाया गया कि उनके कुफर की वजह से उनके दिल में तो बछड़ा रचा हुआ था, यानी जब दिल में बछड़ा रचा हुआ था तो वहां अल्लाह के अहकाम कहां काम कर सकते हैं। तो याद रखिए गुनाहों पर जो इसरार होता है यानी बार बार कसरत से गुनाह करना ये ईमान की मिठास और इबादत की लज्जत महसूस नहीं होने देता। इबादत की लज्जत तभी महसूस होती है कि जब गुनाह निकलते हैं। जब तक दिल के अंदर गुनाहों की लज्जत बाकी रहती है जब तक दिल के अंदर मेरे भाई याद रखें फिल्में ड्रामे और दीगर को देखने की लज्जत दिल में है नमाज की लज्जत नहीं मिल सकती। सजदों की लज्जत रुकू की लज्जत उस वक्त तक हासिल नहीं कर सकते जब तक हमारे दिलों में अल्लाह की नाफरमानियों की लज्जत दिल में मौजूद है। दिल से इन गुनाहों की लज्जत को खत्म करना पड़ेगा। जब तक आंखों में बेहयाई के मंजर घूमते रहेंगे हमारी आंखें यादें खुदा में आंसू नहीं बहा सकती। आंखें यादें खुदा में तभी आंसू बहाएंगी कि जब हमारे दिल गुनाह की लज्जत से खाली होकर ईमान की लज्जत में दाखिल हो जाएंगे। तो ये बात याद रखें हमारे यहाँ लोग दो चीजों को बयक वक्त चलाना चाहते हैं। एक वक्त में अपनी दुनिया की लज्जतों को भी चलाना चाहते हैं और साथ कहते हैं कि चलो दीन भी हो जाएगा। ऐसा नहीं होता। जिस दिल के अंदर गुनाह की लज्जत होती है ईमान की लज्जत नहीं आती। ये दोनों अपोजिट चीजें हैं। दो लज्जतें एक दिल में ये जमा नहीं हो सकती। या तो ईमान की लज्जत होगी या गुनाहों की लज्जत होगी। तो अब फैसला हमने करना है कि हमने अपने दिल को ईमान की लज्जत से मामूर करना है या गुनाहों की लज्जत से उसे खराब कर देना है। तो अल्लाह ताला हमें गुनाहों की लज्जत से महफूज फरमाए। अपने दिल के अंदर जो जो गुनाह पाल रखे हैं जिनकी ख्वाहिश पाल रखी है आज उसे यकसर निकाल लें। जरा बराबर भी उनको ना रखें फिर आप देखेंगे सजदों की लज्जत आएगी कुरान पाक पढ़ने का मजा भी आएगा दुरूद पाक पढ़ने का भी मजा आएगा जिक्र उजगार करने का नेकी करने का मजा आएगा। वरना अगर मजा नहीं आ रहा नमाज पढ़ने का नहीं मजा आता कुरान पढ़ने का मजा नहीं आता दुरूद पाक पढ़ने पर लज्जत महसूस नहीं होती तो समझ आए दिल गंदा है इसे साफ कर लीजिए। अल्लाह ताला हमें दिल की पाकी अता फरमाए। आमीन बिजाह नबी जिल अमीन सल्लल्लाहु तआला।